हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूं सन द मस्त और आज मैं लेके आई हूं आपके लिए एक न्यू वीडियो जो कि है स्लाइम ओपनिंग। और ये स्लाइम पैक है ऑफ 12। तो मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ सॉरी। और अब हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना स्लाइम ओपनिंग। लेट्स बिगिन। तो ये है मेरा स्लाइम का पैक जिसमें वो स्लाइम आया था और सब सारी इंफॉर्मेशन दी हुई है। इसका सेलर है वाइट पॉपकॉर्न। सो लेट्स बिगिन विद द ओपनिंग। दिस इज कटिंग द पैकेज। काटो जल्दी काटो, मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। ओके, तब पैक खुल चुका है और इसमें स्लाइम बाहर आ चुका है। तो अब इसको भी काटना पड़ेगा। ओह नो, इतनी सारी पैकिंग दी है ऊपर ने। जल्दी पील करो, पील करो, पील करो, पील करो। और काटना पड़ेगा इससे। और ये कट गया। ओके, जल्दी जल्दी बोलते हैं इसे। ओके, देखते हैं इसमें स्लाइम कैसा है। तो अब ये पैक हो चुका है। ओपन यो, ओपन, इट्स डन। एक साइड और शुरू कर दें। ओके, रिमूव कर दिया है कार्डबोर्ड। और ये पैक है 5D स्लाइम्स का। अल्टीमेट 12 पीस ऑफ स्लाइम्स। कैन सी इट। हियर वी गो फॉर ओपनिंग इट। बहुत सारी बॉक्सेस हैं, कवर पे कवर है, लेकिन अब सबर का बांध टूट नहीं वाला है और हम स्लाइम्स ओपन कर ही रहे हैं। ओके, तो ये पहला स्लाइम है जो कि है येलो कलर का और ये दूसरा है जो कि है ब्लू कलर का और चौथा है जो कि है ग्रीन कलर का और ये है डार्क पिंक कलर का और ये है वाइट क्लियर स्लाइम है ये। और 5D है तो वेरी नाइस। देखिए सारे स्लाइम्स मैं ओपन करते जा रही हूँ। तो बहुत एक्साइटेड हुई। देखो सारे स्लाइम्स हैं यहाँ पे, ठीक है। और देख रहे हैं आप जैसा कि देखिए जो और वाव, इसके साथ स्ट्रॉस भी फ्री हैं ताकि हम इसे फुला सकें ऐसे करके। स्लाइम का बबल बने, बहुत ही अच्छा लगता है। एक और स्लाइम। अब लास्ट के 3 स्लाइम्स मैं निकाल रही हूँ और इसके साथ मुझे मिली है 2 स्ट्रॉज फ्री। ठीक है, स्ट्रॉज को मैं रख लूँगी ताकि मैं इनके साथ खेल सकूँ, स्लाइम्स के साथ इनका बबल बना सकूँ। ठीक है, let me check it out. The first slime, my favorite color, dark pink. Okay, you can see this. I've opened the cover. कवर खोल दिया। इसके अंदर पहले से भी एक बबल है यहाँ पे। अब इसे ब्रेक करने का टाइम आ गया होगा। See, like to play with slime. वाह, बहुत सॉफ्ट है, बहुत सॉफ्ट है, इतना सॉफ्ट है ये। और अब मैं इस पर ट्राई करूँगी कि ये फुलता है कि नहीं। चलो लेट्स ट्राई इट। फुला लिया, अभी तो नहीं फुल रहा है। इसका बबल बन के कभी उड़ा था, आपने जैसे कि देखा। ठीक है, अब इसको इसके कवर में वापस रखते हैं। सारे स्लाइम्स बहुत ही अच्छे हैं तो मैं आपको इनके कलर एक एक करके करती जाती हूँ। ओह नो, मी स्टॉप। ठीक है, आई एम बैक। ठीक है, तो हम पैक करते हैं।
please don't mind the voice which is coming from outside. Just listen to my voice. ओके तो अब जितने पैक्स उसमें एक एक बबल हम लोग को पहले से बना के दिया गया एयर बबल, मैं सबको एक बार ट्राई करूँगी फैलाने का। ये देख सकते हैं आप, इसमें भी बबल है यहाँ पे। लेट मी ट्राई इट इन द पैक ओनली। चलो आपने देखा भी? ओके ठीक है, चलिए अब बना रहे हैं। अब दूसरा पैक वो कर रहे हैं। ठीक है, सारे पैक में जैसे मैंने आपको बताया कि बबल है, देख सकते हैं आप यहाँ, इसमें भी बबल है, सारे में बबल है। मैं सबको ट्राई कर रही हूँ। वाह क्या बबल फूल रहा है, मज़ा आ गया। ऐसा बबल, इतने बड़े बबल तो हम सोप वाटर से भी नहीं फुला पाते हैं, राइट। ठीक है, चलिए चलिए। अब हमने कितने पैक्स खोले? ये पैक खोल लिया, ये पैक खोल लिया, 3 पैक हमने ओपन कर लिया। और अगर मैं सारे पैक खोलूँगी तो बहुत लेट हो जाएगा, इसलिए मैं आपको सारे कलर्स दिखा दे रही हूँ स्लाइम के। देखिए, एक ये कलर है लाइट पिंक, एक लाइट ब्लू, एक ये डार्क ब्लू है, या कैमरा में पर्पल लग रहा है, और ये लाइट ग्रीन है, और ये डार्क ग्रीन है, और ये येलो है, ये रेड है, ऑरेंज लग रहा है क्या नाम है, और ये लाइट येलो है, और ये है रानी कलर आई गेस, या फिर वॉयलेट है। तो और बाकी कलर्स तो आप देख ही चुके हैं, एक है डार्क पिंक, और एक है वाइट, और एक है ऑरेंज। ठीक है, बाय, हैव अ नाइस डे। और मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब इट, लाइक कर देना वीडियो को, सारे वीडियोस देख के उन्हें भी लाइक कर देना अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो, और शेयर करना अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भूलना मत ये चीज़। और कम से कम इस वीडियो को कम से कम 10 लाख लाइक्स तक तो पहुँचा ही देना, क्योंकि मैंने बहुत मेहनत की है भाई इसे बनाने में। ओके, सो बाय, हैव अ नाइस डे।